अगर आप बार बार आने वाली खांसी या गले में लगातार जलन और इरिटेशन से परेशान हैं, तो ये कामिंग योगा रूटीन आपके लिए बना है। अब सवाल उठता है कि क्या ये योगा प्रैक्टिसेस सच में हेल्प करती हैं? तो मैं कहूँगी कि व्हाई डोंट यू ट्राई इट योरसेल्फ। ये थ्रोट फोकस्ड कामिंग ब्रेथ वर्क के साथ कुछ जेंटल पॉस्चर्स हैं। इनसे ना सिर्फ खांसी में राहत मिलती है, बल्कि गले को जलन, खराश और स्वेलिंग जैसे सिम्टम्स से भी रिलीफ मिलने में हेल्प मिलती है। आप सोचेंगे कि पर ये काम कैसे करता है? तो शॉर्ट में मैं बताऊंगी कि जब हम ये प्रैक्टिसेस करते हैं तो हमारा नर्वस सिस्टम काम मोड में स्विच होता है और हमारे एयरवेज और थ्रोट टिश्यूज रिलैक्स होते हैं, जिससे कॉफ का फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी दोनों ही धीरे धीरे ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम रिड्यूस होने लगते हैं। इन प्रैक्टिसेस के और भी कई बेनिफिट्स हैं, जिनमें से कुछ हम डेमोन्स्ट्रेशन के दौरान डिस्कस करेंगे। चलिए अब शुरू करते हैं एक गाइडेड थेरेप्यूटिक रूटीन बिना किसी स्ट्रेन की, सेंटरिंग विथ ब्रेथ ऑब्जर्वेशन। किसी भी सुविधाजनक स्थिति में आप बैठ जाएंगे। ये प्रैक्टिस आप लेट के भी कर सकते। धीरे से आंखों को बंद कर लें, अपनी सांसों पे ध्यान केंद्रित करेंगे। नासिका के माध्यम से सांसें अंदर आ रही हैं, नासिका के माध्यम से सांसें बाहर जा रही हैं। सांसों की गति को धीमा होते हुए अनुभव करें। ऑब्जर्व द स्लोइंग डाउन ऑफ योर breath cycles. Bring your awareness towards your throat. अपने गले की तरफ ध्यान लेकर आएंगे और लंबी गहरी सांस लीजिए, छोड़िए। Continue conscious deep breathing, holding your awareness in your throat. गले पे ध्यान केंद्रित करते हुए सांसों को धीमा होते हुए महसूस करें। कुछ क्षण बने रहें इसी अवस्था में और उसके बाद फिर हम अगली प्रैक्टिस की तरफ बढ़ेंगे। सांस लेते हुए छाती और पेट को फूलते हुए अनुभव करें और धीरे धीरे सांस छोड़ेंगे। विद ईच इनहेलेशन ऑब्जर्व योर चेस्ट एंड बेली एक्सपैंडिंग एंड ब्रीथ आउट टू रिलीज स्लोली। धीरे धीरे आंखें खोलेंगे, हथेलियों को रब करेंगे, आंखों को हल्के से कवर कर लें, हथेलियां चेहरे से दूर। अब हम अगली प्रैक्टिस करेंगे सेतु बंधासन। उसके लिए आपको लाई डाउन होना होगा कि मैट पे लेटना होगा। हमेशा लेटते वक्त आपको पहले साइड में लेटना है, फिर पीठ के बल जाएं। और जब भी आप रेडी हों, दोनों पैरों में हिप विथ डिस्टेंस रखना है, दोनों घुटनों के बीच में हिप विथ डिस्टेंस रखना है। हथेलियां एड़ी के पीछे लगा के रखेंगे। यदि आपके लिए पॉसिबल है तो आप पकड़ भी सकते हैं एड़ी, पर फिलहाल शुरुआत में आप केवल हथेलियों को एड़ी के पीछे रखें। सांस लेते हुए हिप्स को, चेस्ट को ऊपर उठाना है और ये पोजीशन होल्ड करते हुए आपको सांस लेते हुए छाती पेट फुलाएंगे, धीरे धीरे सांस छोड़ेंगे। कम से कम 3 to 5 टाइम्स डीप ब्रीदिंग करना है पोजीशन होल्ड करते हुए। बाहर आने के लिए धीरे धीरे नीचे आ जाएंगे, फिर करवट लेंगे और उठकर बैठ जाएंगे। तो आइए जानते हैं अब इस प्रैक्टिस के कुछ साइंटिफिक बेनिफिट्स। दिस पोज स्पेशली व्हेन परफॉर्म्ड विद सपोर्ट, जब आप सपोर्ट के साथ इसे करते हैं, दिस पोज कैन हेल्प टू स्ट्रेच एंटीरियर मसल्स ऑफ रेस्पिरेशन. इट इम्प्रूव्स फ्लेक्सिबिलिटी इन थोरैसिक स्पाइन एंड इट हेल्प्स टू काम द नर्वस सिस्टम. और जब आपकी थोरैसिक फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होती है तो आपकी कॉफिंग कैपेसिटी इंप्रूव होने में हेल्प मिलती है। ये पोज आप सपोर्ट के साथ भी कर सकते हैं। आपकी कमर के नीचे आप बोल्स्टर या कुशन रख के भी कर सकते हैं। अब देखते हैं भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम के लिए आप निर्देशों को समझ ले पहले अच्छे से। सांस लेते हुए चेस्ट और बेली को एक्सपैंड होने दें। सांस छोड़ते हुए म की ध्वनि का गुंजन करना है, लिप्स को बंद रखते हुए। तो साउंड कैसे आप जनरेट करेंगे पहले वो देख लें। इस प्रकार से, ठीक है। अब ये करते हुए आपको कान बंद रखना है ताकि बाहर की कोई आवाज आपके अंदर ना जा सके। कान बंद करने के लिए
मैं आपको 2-3 तरीके बताती हूँ। एक तो आप अंगूठे से कान बंद करके हथेलियां ऊपर रखेंगे, अंगूठे को कान के अंदर नहीं डालेंगे, बाहर से ही बंद करेंगे इस प्रकार से। यदि ये करते हुए आपको शोल्डर पेन होने लगे या आपको ऑलरेडी शोल्डर पेन है और आप नहीं कर सकते हैं, तो आप इस प्रकार से भी हाथ को रख सकते हैं। आंखें बंद कर लेंगे, लंबी गहरी सांस लेते हुए छाती पेट फुलाना है। भ्रामरी प्राणायाम आप कम से कम 5 मिनट तक कंटिन्यू कर सकते हैं। यदि भ्रामरी करते वक्त आपको कोई भी असुविधा हो, घबराहट होना या चक्कर आना या ब्रेथलेसनेस, तो फिर आप तुरंत ही रुक जाएंगे। जबरदस्ती नहीं करेंगे, कोई भी प्रैक्टिस फोर्सफुली नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें। और यदि आपको ऐसी कोई असुविधा होती है तो आप ब्रेक लेके ट्राई कर सकते हैं। 2 राउंड भ्रामरी के करें, फिर थोड़ा पॉज करें, उसके बाद जब आपको ठीक लगे वापस 2 राउंड्स ट्राई करें और देखिए आप ऐसे करके कम से कम 5 या 6 राउंड आप कर सकते हैं। धीरे धीरे आपकी कैपेसिटी बढ़ सकती है। अब जानते हैं इसके साइंटिफिक बेनिफिट्स। साइंस कहता है कि इस प्रकार से हमिंग करने से नाइट्रिक ऑक्साइड प्रोडक्शन हमारे अंदर बढ़ता है, जो कि एक नेचुरल एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट है। ये थ्रोट टिश्यूज को काम करता है और कॉफ रिफ्लेक्स को सप्रेस करने में हेल्प करता है। नाउ इट्स टाइम फॉर क्लोजिंग रिलैक्सेशन। रिलैक्सेशन के लिए लेट जाएंगे अपने स्थान पे। जैसा मैंने पहले बताया, पहले करवट लेके लेटना है, फिर पीठ के बल लेटेंगे। पूरा शरीर ढीला छोड़ देंगे और 5 टाइम्स सॉफ्ट नेचुरल ब्रेथ लीजिए, उसे फील करें। थ्रोट, चेस्ट, एब्डोमेन सभी रिलैक्स हो गए हैं। अब एक सेल्फ चेक करेंगे, क्या गला हल्का है, खांसी कम महसूस हो रही है, सांसें ज़्यादा स्टेडी लग रही है। ऑब्जर्व करें, ट्राई करें। रोज़ 15 मिनट्स, हो सके तो सेम टाइम ये सेम सीक्वेंस करते रहें। ट्रैक करें अपना रिलीफ। एक नोटबुक में आपके नोट्स लीजिए। खांसी की फ्रीक्वेंसी, गले का कंफर्ट लेवल, ब्रेथ का स्टेडीनेस, क्या महसूस हो रहा है। और यदि आपको इम्प्रूवमेंट दिखे तो आप ज़रूर कमेंट में अपना एक्सपीरियंस शेयर करें। और अगर आप इस हीलिंग जर्नी को और डीपन करना चाहते हैं तो जॉइन आवर लाइव योगा थेरेपी सेशंस। नमस्ते, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक ब्रीथ फ्री, लिव फ्री। थैंक यू।